हेलो फ्रेंड्स, मैं विनय निर्भीक। फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आरआरबी एनटीपीसी सीबीटीएसटी आंसर की नोटिस यानी कि टाइपिंग टेस्ट रिस्पांस शीट नोटिस, आप लोग जान रहे हैं आपका एग्ज़ाम जो है 12 तारीख को हुआ था। ठीक है, रक्षाबंधन के दिन टाइपिंग का एग्ज़ाम, जिसमें फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया था टेक्निकल इशू की वजह से, क्योंकि उनका पैराग्राफ जो है रिपीट नहीं हो रहा था, उनका कीबोर्ड लॉक हो गया था। फिर उनका भी एग्ज़ाम करा लिया गया 27 अगस्त को, और आज आपका 1 सितंबर हो गया है। अभी तक आप लोग मतलब इंतज़ार कर रहे हैं कि आपका जो रिस्पांस शीट है वो कब तक देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, फाइनली वो डेट अब आ चुका है, आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है, यानी कि अपना एरर चेक करो। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आप अपना एरर चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करेंगे, क्या करेंगे, सब बताएंगे। इसके साथ साथ बहुत डिमांड आ रही है साइको टेस्ट रिज़ल्ट का, कि साइको टेस्ट रिज़ल्ट कब आएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात ये मैं बता दूं, साइको टेस्ट रिज़ल्ट है वो रिज़ल्ट केवल साइको का नहीं आएगा, फाइनल रिज़ल्ट बन के आएगा। यानी कि डीवी के लिए कट ऑफ क्लियर करना पड़ेगा आपको, ना कि केवल साइको क्वालिफाई करना पड़ेगा। यानी कि आपका CBT2 का भी मार्क्स ऐड होके आपको रिज़ल्ट दिखाया जाएगा ऐड करके। ठीक है, तो बात करते हैं साइको रिज़ल्ट कब तक आएगा या फिर एरर टेस्ट चेक करेंगे। उससे पहले मैं आपसे ये कहूँगा फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें फ्रेंड्स, और इसके साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखते रहें और अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो शेयर करते रहे, ताकि सब तक अच्छा इन्फॉर्मेशन पहुंचता रहे। और हाँ फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं, जिसका नाम है टारगेट विद विनय निर्भीक, उसे भी वो लोग ज्वाइन कर लें। उसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। और बिल्कुल इसी नाम से हमारा एक ऐप भी आप जानते हैं, उसका भी नाम टारगेट विद विनय निर्भीक है। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं लगने वाला है। बहुत सर्विसेज वहाँ पे आपको फ्री में मिल जाती हैं। इसे आप प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, टारगेट विद विनय निर्भीक सर्च करके। ठीक है, या फिर इसका भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। और फ्रेंड्स, आप जान रहे हैं अभी गणेश चतुर्थी सेल चल रहा है, 29 तारीख से लेकर के 1 सितंबर तक के ऑफर है। आज ऑफर का लास्ट दिन है, तो आज अब तक का सबसे बम्पर ऑफर दिया जा रहा है। अभी तक क्या था, केवल एक ही मॉक पे आपको ऑफ दिया गया था, फ्लैट 200 रुपीज़ का डिस्काउंट दिया गया था। आपको मालूम होगा जो सबसे अधिक सेल हो रहा है प्रेजेंट में, रेलवे एनटीपीसी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज नाम से जो है, जिसमें केवल 29 मॉक्स है जो धमाका मचाया हुआ है। तो अभी तक केवल उसी पे ऑफ था, फ्लैट 200 का। अब केवल आज के लिए क्या किया गया है फ्रेंड्स, सारे कोर्सेज पर जो कोर्सेज आप परचेस करना चाहें, चाहे रेलवे का हो, चाहे आपका एसएससी का या फिर अदर किसी भी फील्ड का हो, सभी पे आपको 20% का ऑफ दिया जाएगा, केवल आज रात 11:59 तक। क्योंकि आज जो है गणेश चतुर्थी सेल का लास्ट दिन है, इसलिए आज ऑफर को बढ़ा दिया गया है। तो जो लोग अभी तक नहीं लिए हैं, चाहे रेलवे एनटीपीसी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज हो, या फिर विज्ञान चालीसा हो, या फिर करंट अफेयर्स हो, या फिर कोई भी कोर्स हो, आज ज़रूर ले लें, क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं आएगा। ठीक है, ये ऑफ़र टाइम टू टाइम आते रहते हैं, लेकिन जब कोई ओकेज़न होता है तभी आते हैं, ऐसे आपके अकॉर्डिंग नहीं आएंगे। तो ले लेंगे। देख लेते हैं कौन से कोर्स कैसे। ये देखिए, ये रेलवे एनटीपीसी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ जो लगातार डिमांड में बना हुआ है। मैं इसके प्राइस की अगर बात करूं तो आप जानते हैं इसका मेन प्राइस 1990 है, लेकिन अभी ऑफर प्राइस 999 चल रहा है। इस पर भी आप 20% का ऑफ पा सकते हैं गणेश 20 कूपन कोड यूज़ करके। अभी तक आप कूपन कोड यूज़ करते गणेश 200, फ्लैट 200 ऑफ लेने के लिए, लेकिन अब कूपन कोड चेंज कर दिया गया, अब गणेश 20 यूज़ करना है, क्योंकि अब फ्लैट नहीं, अब परसेंटेज में ऑफ मिलेगा, 20% का ऑफ मिलेगा। तब भी आपको उतना ही यहाँ पे ऑफ मिलने वाला है, और बाकी कोर्सेज में भी इसका फ़ायदा मिलेगा आप। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो थंबनेल लिखा है इस पर ध्यान मत दीजिएगा। और यहाँ पर ये जो करंट अफेयर्स है, इसका प्राइस आप जान रहे 600 था, अभी 199 है, लेकिन इस पर भी आप 20% का ऑफ पा सकते हैं अगर गणेश 20 कूपन कोड यूज़ करते हैं तो। मतलब ऑफर पे ऑफर आपको मिल रहा है केवल आज के लिए, यानी ऐसा मौका बार बार नहीं मिलने वाला है। फिर इसके बाद आपका ये विज्ञान चालीसा है, इसका प्राइस आप जान रहे 499 था, लेकिन अभी ऑफर प्राइस कितना है, 299 है, और 299 पर भी आप 20% का ऑफ पा सकते हैं। यानी कि मज़ा आ जाएगा, बल्ले बल्ले हो जाएगा अगर आप तीनों परचेज कर लेते हैं, क्योंकि जानते हैं ये हर एक एग्जाम महफूल साबित हो रहे हैं, और करंट अफेयर्स तो किसी भी एग्जाम महफूल साबित होगा ही होगा। साइंस भी हर जगह रहता ही रहता है, और आपका ये तो रहना ही रहना है, इसमें मैथ रीजनिंग भी सब कुछ है। आप जान रहे फेज़ 1 फेज़ 2 हर जगह इससे तहलका मचा है, और फेज़ 3 फेज़ 4 में मचना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, तो ये तीनों जरूर परचेज कर ले, ऐप डाउनलोड कर ले। और फ्रेंड्स, मैं बता दूं आपको बहुत सारे ऑफर्स भी मिलेंगे इस पर, मतलब बहुत कुछ आप जीत भी सकते हैं। ठीक है, बहुत से लोग बहुत चीज़ जीते भी हैं, बताने की जरूरत नहीं है बार बार। तो आप इस मौके का फ़ायदा उठाइए अगर अभी तक नहीं उठाए हैं तो। ठीक है, अब बात करते हैं अपना एरर। तो फ्रेंड्स, आज है आपका थर्सडे 1 सितंबर है। तो खबर ये निकल के आ रही है कि आपका जो CBTST आंसर की है या फिर रिस्पॉन्स शीट है, इसका जो नोटिस है ना फ्रेंड, ये उम्मीद है आज या फिर कल तक आ जाएगा। अगर नोटिस आज आता है तो कल परसों से लिंक एक्टिवेट हो सकता है, या फिर अगर नोटिस कल आता है तो उसके एक दिन बाद से लिंक एक्टिवेट हो सकता है। मतलब कहने का सेंस ये है, अगर आज 1 तारीख को नोटिस आता है तो जो लिंक आंसर की का 2 या 3 से एक्टिव होगा,
अगर 2 तारीख को नोटिस आता है, ठीक है, तो जो लिंक है आंसर की या रिस्पॉन्स शीट का वो 3 या 4 से एक्टिव होगा। अब कहेंगे रिस्पॉन्स शीट कैसे चेक करेंगे, तो जैसे नॉर्मली हम लोग सीबीटी का आंसर की चेक करते हैं अपना डिटेल डाल करके, रजिस्ट्रेशन नंबर डीओबी या फिर रोल नंबर डीओबी जो भी डाल के हम चेक करते हैं, वैसे यहाँ भी चेक करना है। आपको दिखा देगा कि आपने कितने की स्ट्रोक्स वहाँ पे प्रेस किए हैं और कितने एरर यहाँ पे काउंट हुए हैं, कितने हाफ एरर है, कितने फुल एरर है, सब कुछ आपको मिल जाएगा। इससे आपको एक कन्फर्मेशन मिल जाएगा कि आप टाइपिंग क्वालिफाई किए हैं कि नहीं किए। क्योंकि मैं फिर से कह रहा हूँ, जैसा कि जो साइको टेस्ट का रिजल्ट डायरेक्टली फाइनल रिजल्ट है, केवल साइको का रिजल्ट नहीं आएगा, वैसे ही आपका टाइपिंग वाला भी होगा। केवल टाइपिंग का रिजल्ट नहीं आएगा, डायरेक्ट फाइनल रिजल्ट आएगा, यानी कि डीवी के लिए आएगा। यानी कि टाइपिंग पास करने के बाद भी जो रिजल्ट आएगा वही सबसे इंपॉर्टेंट आपका रिजल्ट रहेगा। 2 बार रिजल्ट नहीं आएगा, केवल एक ही बार आएगा। उस रिजल्ट में अगर आप क्वालिफाई कर गए हैं, मेडिकल स्टैंडर्ड में कोई इशू नहीं है, डॉक्यूमेंट में कोई इशू नहीं है, समझिए आपको नौकरी मिल गई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी क्या है, केवल आंसर की आएगा। आज या कल में नोटिस आने के मैक्सिमम चांसेस है। जो भी अपडेट होगा, जब भी होगा, मैं आपको दे दूंगा। और अगर हम साइको टेस्ट की बात करें, जैसे मैं बताया फ्रेंड्स, इसका तो आंसर ठीक जो भी था हो चुका है। अब रिजल्ट की बात है, तो यहाँ पर ये फाइनल रिजल्ट है। तो फाइनल रिजल्ट क्या होता है मैं बताया, लास्ट में आता है। और यहाँ पे जो रिजल्ट है आपका जाने लेवल वाइज तैयार किया जाएगा, ताकि कोई भी सीट खाली न जाए। जैसे बहुत से लोग उल्टा प्रेफरेंस भी तो डाल दिए हैं, कोई लेवल 2 का पहले लेवल 3 का पहले, जो नहीं जाने सही से कि लेवल 2 क्या लेवल 3 क्या है, तो इस हिसाब से क्या होगा, लेवल 6 का सीट खाली चल जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है। तो वो लोग क्या करेंगे, पहले लेवल 6 की ज्वाइनिंग कराएंगे। मैं कई बार बता चुका, शुरू से सारा प्रोसेस लेवल वाइज होगा। और यही कारण ग्रुप डी भी इसके पीछे पीछे चल रहा है कि ग्रुप डी लेवल 1 की वैकेंसी है। यानी कि एनटीपीसी जब सारी वैकेंसी कंप्लीट हो जाएगी, पहले लेवल 6, फिर लेवल 5, फिर लेवल 4, फिर लेवल 3, फिर लेवल 2, तब ग्रुप डी की ज्वाइनिंग का टाइम आएगा, नहीं लेवल 1 का, यानी अगले साल। इस साल तो चांस कहीं से नहीं दिख रहा है वो, ठीक है, वो अगले साल ही उसका नंबर कहीं से भी आएगा। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, उसका ज्वाइनिंग कब तक होगा। ठीक है, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। न देखो तो मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं कि पूरा कैलेंडर में बताया हूँ, एनटीपीसी का भी, ग्रुप डी का भी, और वही कैलेंडर यहाँ पे फॉलो किया भी जा रहा है, आप देख रहे हैं साफ साफ। ठीक है, तो साइको टेस्ट रिजल्ट देखिए कभी भी आ सकता है। जैसे क्या है ना, तैयारी उसकी हो चुकी है, लेकिन बाकी लेवल का भी देख रहे हैं कहाँ तक कितना प्रिपरेशन हुआ है। क्योंकि कुछ ऐसे पोस्ट भी होंगे ना जो बिना साइको के होंगे, उनका भी रिजल्ट देना होगा। लेवल 6 में चेक नहीं किया सही से होगा या नहीं होगा, चेक करें आप लोग। लेकिन जैसे कहने का, जैसे लेवल 6 का एक साथ डीवीओ मेडिकल होगा, फिर उसके बाद लेवल 5 का एक साथ डीवी मेडिकल होगा, चाहे टाइपिंग हो चाहे नॉन टाइपिंग हो, सबका एक साथ होगा वहाँ पे। ठीक है, और यही कारण टाइपिंग का अलग से रिजल्ट नहीं आएगा, साइको का अलग से रिजल्ट नहीं आएगा, आपका डायरेक्ट वही जो फाइनल रिजल्ट आएगा डीवी के लिए आएगा। और डीवी का लिस्ट जारी होगा, कितने लोग डीवी में क्वालिफाई हुए हैं, और डीवी में ये डॉक्यूमेंट लेके आना है, और उसी दिन मेडिकल होगा या फिर अगले दिन मेडिकल होगा। मतलब मेडिकल के लिए आपको 7 दिन का समय मिलता है, या तो आप उस दिन कराएं या फिर उसके अगले दिन या फिर 7 दिन तक कभी भी करा सकते हैं। ठीक है, मेडिकल अलग से कोई नोटिस नहीं आता, अलग से कोई कॉल आपको नहीं आता, वही डीवी के साथ ही मेडिकल होता है। ठीक है, तो जो साइको टेस्ट रिजल्ट है, हमें लगता है कि इस महीने 10 तारीख तक आ जाना चाहिए, क्योंकि इधर का भी प्रोसेस आगे बढ़ ही रहा है। इसका आंसर की जो है आज कल में नोटिस हो आ ही जाएगा आंसर की का रिस्पॉन्स शीट का। तो आंसर की भी आप लोग 10 तारीख तक देख ही लेंगे लगभग मैक्सिमम। ठीक है, तो आंसर की इसका 10 तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसका जो रिजल्ट 10 तारीख तक आ जाएगा, तो उसका डीवी जो है लोग अक्टूबर नवंबर में स्टार्ट करा सकते हैं। ठीक है, सितंबर में नहीं हो पाएगा, अक्टूबर या नवंबर में ये लोग डीवी स्टार्ट करा सकते हैं। फिर उसके बाद तब तक ये लोग इसका भी रिजल्ट दे देंगे, लेवल 5 का भी दे देंगे, और लेवल 4 रुका ही हुआ है तो लेवल 4 का भी फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। मतलब मुझे यही लगता है, शुरू से बता रहा था कि आपका डीवी जो है अक्टूबर या नवंबर से स्टार्ट होगा, वो भी लेवल 6 का। फिर उसके जस्ट बाद आपका लेवल 5 हो जाएगा। जब इसकी ज्वाइनिंग कंप्लीट हो जाएगी लगभग, मतलब लगेगा कोई सीट खाली नहीं जा रहा है, तो फिर लेवल 5 के लिए कॉल किया जाएगा। फिर लेवल 5 कंप्लीट हो जाएगा, लगेगा सीट खाली नहीं जाए, फिर लेवल 5 बुलाया जाएगा, फिर लेवल 4 बुलाया जाएगा, उसके बाद फिर ऐसे लेवल 3, फिर लेवल 2, और फिर तब तक आपकी लेवल 2 तक वैकेंसी कंप्लीट होगी एनटीपीसी की, फिर ग्रुप डी का टाइम आ जाएगा डीवी का। तो ऐसे प्रोसेस आपका चलने वाला है। तो जो भी अपडेट होगा फ्रेंड्स, अगर आज शाम तक नोटिस आता है तो भी मैं बता दूंगा, कल आएगा नोटिस तो भी बता दूंगा। ठीक है, वैसे आज क्या है, थोड़ा सा मीटिंग है रेलवे में, देखते हैं क्या होता है, उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। आज वहाँ मिनिस्ट्री में मीटिंग है, तो आप जानते हैं सारा प्रोसेस जो होता है मिनिस्ट्री से होता है, मिनिस्ट्री पर आरसीबी को मैटर जाता है, फिर वहाँ से सारे आरआरबी अपने अपने आरआरबी पर नोटिस डाल देते हैं। ठीक है, अपने साइड पर नोटिस डाल देते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा, तो थम्स अप जरूर कर दे फ्रेंड्स, और इस वीडियो को अंदर शेयर कर दे, ताकि सब तक ये बात पहुँच सके कि आपका जो है रिस्पॉन्स शीट बहुत जल्द आने वाला है। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।